Very good morning in Jai Hind students. How are you all? I hope you all are doing fine. Well, yesterday was a special day and that was Mother's Day. I hope you all have enjoyed it with your mother in your own way. Well, dear students, continuing with chapter number 2, that is Principles of Management. Let me clear you that we have already done with the topic, that is Fayol's Principles of Management. There are total 14 principles given by Henry Fayol, which we have already discussed one by one. We are done with the principles given by Henry Fayol, right? And today we are going to start the another topic, and that is Taylor's Scientific Management. Henry Fayol and Taylor, they both were the management thinkers. Henry Fayol ne beta, he had given many principles, matlab 14 principles were there, which we have already discussed. In those 14 principles we learn how in an organization, with the help of division of work, with the help of division of labor, Esperity Corps, and how can we follow scalar chain, or what is the importance of order, what is the importance of having a place for everything and everyone. Theek hai? So we almost discussed each and every point from that principle. Now we are going to start the principles given by Taylor. Theek hai? Henry Fayol ke general principles the, Taylor ke scientific principles hain, scientific management. Scientific tarike se Taylor ne apne kuch experiments kiye, jinke behalf pe unhone kuch principles set up kiye. Right? So let me show you who was the Taylor, as some of you are not having book, I think. Okay, this was the F.W. Taylor. Okay, so F.W. Taylor was born in 1856 in Philadelphia, USA. इन्होंने अपना career start किया as an apprentice in a small machine making shop. ठीक है, apprentice जो काम सीखता है, who is a learner. ठीक है, उन्होंने एक small machine making shop में काम शुरू किया 1870 में, and then he rose to a position of chief engineer of Midvale Steelworks in 1884, जब वो 28 years के थे सिर्फ. He got a position of chief engineer. He conducted a series of experiment over a period of more than 2 decades. दो शतक से ज़्यादा time लिया उन्होंने experiments किए, and he experimented in different fields. किस तरह से wastage हटाया जा सकता है organization से, किस तरह वर्कर्स की एफिशिएंसी को इंक्रीज किया जा सकता है, फंक्शनल मैनेजमेंट कैसे प्रोवाइड किया जा सकता है किसी ऑर्गेनाइजेशन को, किस तरह से सारे काम अच्छे हो सकते हैं बिना किसी वेस्टेज के. राइट, सो डियर स्टूडेंट्स, लेट मी टेल यू सम मोर थिंग अबाउट F.W. Taylor. That he was the first management thinker who insisted on the introduction of scientific method. कि हर चीज़ scientifically होनी चाहिए, scientific method होना बहुत ज़रूरी है. General principles ठीक है, हमने कुछ है, हमें लगा कि कंपनी में ऐसे implement होना चाहिए, ऐसी ऐसी problems हो रही हैं, जैसे आपको Henry Fayol ने कुछ general principles set up किए थे, बताए आपने पढ़े वो. इस Taylor ने scientific management के through principles set up किए, and it was he who along with his associates made the first systematic study of management as he launched a movement known as scientific management. Principles scientifically tarike se hone chahiye. He wrote 2 books jinka naam tha Shop Management and Principle of Scientific Management. Okay, now comes to the definition of scientific management. Kyun bar bar Taylor, F.W. Taylor साइंटिफिक मैनेजमेंट पर जोर डाल रहे हैं यहाँ पर. वाई? बिकॉज वॉट इज द मीनिंग ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट? इट इज एन आर्ट ऑफ नोइंग एग्जैक्टली वॉट यू वॉन्ट मैन टू डू. आपके साथ जो लोग काम कर रहे हैं,
साइंटिफिक मैनेजमेंट के जरिए आप ये जान सकते हो कि एग्जैक्टली आपको उनसे क्या काम कराना है, आप चाहते क्या हो उनसे, एंड देन सीइंग दैट दे डू इट इन द बेस्ट एंड चीपेस्ट वे. और फिर ये देखना, आपको पता है आपके पास यू हैव द वर्क, यू हैव द प्लान, यू असाइन दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू नंबर ऑफ पीपल्स. अब ये देखना कि हाउ दे आर डूइंग इट, हाउ दे आर गिविंग देयर बेस्ट इन इट, और वो भी चीपेस्ट वे में, ताकि आपको फायदा हो, आपकी कंपनी को फायदा हो. राइट? साइंटिफिक मैनेजमेंट का मतलब है फाइंडिंग द मोस्ट एफिशिएंट मेथड ऑफ प्रोडक्शन. ऐसा कौन सा प्रोडक्शन का एफिशिएंट तरीका हो सकता है जिससे हमारा प्रॉफिट इंक्रीज हो, ये टेलर ने इस चीज़ पर एक्सपेरिमेंट किए. देन जिसका भी सिलेक्शन होता है, बेटा हमने पढ़ा था व्हाट इज स्टाफिंग, राइट पर्सन एट राइट प्लेस, है ना. अगर पेंटर है, पेंटर को मैं वेल्डिंग का काम दूंगी तो ऑब्वियसली वो काम उसको अच्छा नहीं करेगा. तो सिलेक्शन साइंटिफिकली होना चाहिए. आप सेलेक्शन हो गया आपका कंपनी में, उसके बाद प्रॉपर ट्रेनिंग मिलनी चाहिए. हो सकता है किसी मशीन से आप फैमिलियर हो, किसी मशीन से आप फैमिलियर नहीं हो. यू हैव द स्किल्स, यू हैव द एबिलिटी, बट यू आर नॉट ट्रेंड इन दैट पर्टिकुलर थिंग. तो इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन टू ट्रेन देयर एम्प्लॉयज एज वेल इन अ साइंटिफिक वे. राइट? ओके. दो एवरी ईयर आप स्कूल में आते हो तो फर्स्ट डे, एवरी ईयर फर्स्ट डे जब आप पहली बार असेंबली अटेंड करते हो, आपको प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन, एक प्रॉपर गाइडलाइंस दी जाती है इन दी मॉर्निंग असेंबली ओनली. राइट? सो हर साल आपके लिए वो होती है, आपको पता है डेली हर बार हमें रूल्स एंड रेगुलेशंस बताए जाते हैं, कुछ गाइडलाइंस सेट की जाती हैं. बट देर आर सम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु आर वेरी मच न्यू, जो जिन्होंने उसी सेशन में ज्वाइन किया होगा. सो उनके लिए प्लस आपको रिकॉल कराने के लिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू ट्रेन यू इन ईच एंड एवरी स्टेप. राइट? प्रॉपर ड्यूटीज अलॉटमेंट, जैसे अभी मैंने बताया आपको, पेंटर को वेल्डिंग का काम दे दिया, वेल्डिंग को पेंटर को पेंटर का काम दे दिया, तो वो भी गलत है. कोऑपरेशन नहीं है मैनेजमेंट और वर्कर के बीच में, तो ये भी टेलर ने साइंटिफिकली देखा कि किस तरीके से हम ये सब चीज़ें कर सकते हैं. इन सब चीज़ों में प्रॉब्लम्स देखी उन्होंने और इन सब चीज़ों पर काम करना शुरू किया. ठीक है बेटा? नाउ आई एम टेलिंग यू The characteristics of scientific management. Characteristics of scientific management. क्या पहला characteristic है? What is the very first point? It is a systematic approach to handle management problems. Systematically होना चाहिए सब कुछ. ऐसे नहीं कि चलो ठीक है देख लेंगे, ये करके देख लो, ऐसा कर लेते हैं, ऐसा हो जाएगा. Everything should be managed systematically. ओके. इट इंप्लाइज साइंटिफिक टेक्निक इन मेथड ऑफ वर्क, रिक्रूटमेंट, सेलेक्शन एंड ट्रेनिंग ऑफ वर्कर्स. अगर आप सपोज किसी को रिक्रूट कर रहे हो तो आप प्रॉपर उसके लिए वैकेंसी डालोगे न्यूज़पेपर में. ठीक है, आप होते हैं ना रिक्रूटर्स, कंसल्टेंट्स जिन्हें बोलते हैं, कंसल्टेंट्स आपको प्रोवाइड कराएंगे. आप कंसल्टेंट भी पढ़ोगे, जो कि कंपनी कंसल्टेंट्स को अप्रोच करती हैं कि भाई हमारे यहाँ वैकेंसी है, कोई अच्छा बंदा हो तो भेजो उसको कंपनी में. तो मतलब प्रॉपर वे होना चाहिए, एक साइंटिफिक तरीके से काम होना चाहिए हर चीज़ का. इट रिजेक्ट द एज ओल्ड मेथड ऑफ रूल ऑफ थंब और हिट और मिस अप्रोच. रूल ऑफ थंब में क्या होता था, इट वॉज बेस्ड ऑन प्रैक्टिस नॉट थियोरी. मतलब कहते थे कि चलो करके देख लेते हैं, होगा तो ठीक, नहीं होगा तो ठीक. हिट और मिस का मतलब यही हो गया, होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो देखा जाएगा, फिर कुछ और तरीका अपनाएंगे. सो मतलब पहले क्या था, जो भी काम होता था वो करके देखते हैं, अगर सक्सेसफुल हो गया तो ठीक है. सो दैट मीन्स इट मस्ट नॉट बी बेस्ड ऑन प्रैक्टिस, सॉरी, इट अकॉर्डिंग टू रूल ऑफ थंब इट इज़ बेस्ड ऑन प्रैक्टिस नॉट थ्योरी. और जो हमारे FW टेलर हैं, उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट्स किए उसके बेसिस पर उन्होंने देखा कि हर चीज़ साइंटिफिक तरीके से होनी चाहिए. एक थ्योरी होनी चाहिए, उसके बाद उसको प्रैक्टिस करना चाहिए. हिट और मिस नहीं होना चाहिए कि देखा जाएगा, जो होगा वो कर लेंगे, पहले करके देखते हैं. राइट? इन सब चीज़ों की वजह से बहुत टाइम वेस्ट होता है, रिसोर्सेज वेस्ट होते हैं. इट अटेम्प्ट्स टू डिस्कवर द बेस्ट मेथड ऑफ डूइंग अ वर्क एट द लोएस्ट कॉस्ट. ओके, बेस्ट मेथड ऑफ डूइंग अ वर्क. फोकस किस पे किया उन्होंने, कि
हमें हर काम को करने का एक बेस्ट तरीका होता है। देखो, चार लोगों को मैं खड़ा कर देती हूँ किसी काम को, किसी मशीन को टैकल करने के लिए, हैंडल करने के लिए, सबका काम करने का तरीका चारों का अलग होगा। हो सकता है 2 मिनट में एक जो मैं चाहती हूँ वो काम पूरा करके दे दे, हो सकता है एक को 20 मिनट लगे, हो सकता है एक को 5 मिनट लगे। तो उन्होंने ये ऑब्जर्व किया, डिस्कवर किया कि देयर मस्ट बी अ बेस्ट मेथड ऑफ डूइंग अ वर्क और लोएस्ट कॉस्ट पर। देखो, कंपनी तो यही फ़ायदा चाहती है ना, अपना काम भी अच्छे तरीके से हो, बेस्ट पॉसिबल वे में, और कॉस्ट भी कम आए। देन हर वर्कर से उसकी एफिशिएंसी, ग्रेटेस्ट एफिशिएंसी कैसे अचीव की जाए, हर वर्कर अपने आप में कैपेबल होता है, स्किल्स होते हैं हर एक के पास, वो कैसे उनका यूज़ किया जाए। इट इन्वॉल्व अ कंप्लीट चेंज इन द मेंटल एटीट्यूड ऑफ द वर्कर एज वेल एज मैनेजमेंट। देखो, ये भी देखा गया, F.W. टेलर ने ये रिसर्च किया और एक्सपेरिमेंट किया कि अगर मैनेजमेंट और वर्कर के बीच में रिलेशंस अच्छे नहीं होते हैं तो सब चीज़ बेकार है। फिर आप कितना भी कर लो, अगर मैनेजमेंट वर्कर्स के बीच में अच्छे रिलेशंस नहीं है, देन एवरीथिंग इज़ वर्थलेस। मैनेजमेंट सिर्फ अपने बारे में सोचे, वर्कर्स के बारे में नहीं, तो वर्कर्स मैनेजमेंट के बारे में कैसे सोचेंगे, राइट? सो दीज वर दी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट गिवन बाई F.W. टेलर। सो वी आर स्टार्टिंग विद द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। द वेरी फर्स्ट प्रिंसिपल्स वी आर स्टार्टिंग विद इज साइंस नॉट रूल ऑफ थंब। सो आई एम राइटिंग इट डियर स्टूडेंट्स, द वेरी फर्स्ट प्रिंसिपल गिवन बाय F.W. टेलर इज साइंस नॉट रूल ऑफ थंब। वॉट इज इन दिस प्रिंसिपल? सो स्टार्टिंग विद दिस प्रिंसिपल, दिस प्रिंसिपल रिक्वायर्स डेवलपमेंट, दिस प्रिंसिपल रिक्वायर्स डेवलपमेंट एंड एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक मेथड थ्रू आउट द एंटरप्राइज। तो बेटा, अभी हमने ये पढ़ा था कि पहले क्या होता था, पहले ये होता था हिट और मिस या रूल ऑफ थंब, जिसमें करके देख लेते हैं और फिर देखेंगे क्या होता है। ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो प्रिंसिपल F.W. टेलर ने इम्प्लीमेंट किया, इट रिक्वायर डेवलपमेंट एंड एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक मेथड। साइंटिफिक मेथड के साथ काम होगा, जो भी काम होगा। ही सेड दैट ट्रेडिशनल रूल ऑफ थंब मेथड शुड बी रिप्लेस्ड विद साइंटिफिक मेथड। आप समझ रहे हो उस चीज़ को? पहले रूल ऑफ थंब या हिट और मिस अप्रोच किए जाते थे, जिसमें ये होता था करके देखेंगे तो पता लगेगा। मैनेजर्स कहते थे या सुपीरियर्स कहते थे सबॉर्डिनेट्स को, लेट्स डू इट देन विल सी द रिजल्ट। फिर पता चला कि नहीं, प्रोडक्शन अच्छी नहीं हुई, फ़ायदा नहीं हुआ कंपनी को, तो कहाँ वेयर वी आर लैकिंग, वो फिर उस पर काम करते थे। टाइम वेस्ट होता था, रिसोर्सेज वेस्ट होते थे। लेकिन F.W. टेलर ने किस चीज़ पर एम्फेसाइज किया कि वी शुड अडॉप्ट साइंटिफिक मेथड्स, जिससे वेस्टेज कम होगी, एफिशिएंसी बढ़ेगी और यूनिफाई प्रैक्टिसेस होंगी ऑर्गेनाइजेशन में, एकता आएगी, सब मिलकर काम करेंगे। अभी जस्ट आई हैव टोल्ड यू कि F.W. टेलर बिलीव करते थे कि एक बेस्ट मेथड होता है एफिशिएंसी अचीव करने का। अगर वो आप मेथड आपको पता है तो आप कभी भी किसी चीज़ में पीछे नहीं हट सकते। एंड सच मेथड कुड बी डेवलप थ्रू साइंटिफिक स्टडी एंड एनालिसिस। ऐसा नहीं है कि भाई करके देख लेते हैं, आप ऐसा कर सकते हो। देखो, आपको पता है कि अगर आपको बोर्ड में मार्क्स चाहिए, अगर आपको बोर्ड नहीं किसी भी एग्जाम में मार्क्स चाहिए, तो पढ़ना पड़ेगा। आप डीप, यू नीड डीप स्टडी फॉर दैट इफ यू वॉन्ट 100 out of 100। सम आर स्माइलिंग, 100 out of 100 मैम, हाँ ओके। वेल, अगर आप ऐसा नहीं करते और आप सिर्फ हेडिंग पढ़कर जाते हो कि चलो हेडिंग पढ़ के जाते हैं, अंदर खुद से थोड़ा कॉपी कर लेंगे, बनाकर लिख देंगे, उसमें आप यू विल नेवर गेट 100 out of 100 बेटा। तो मतलब एक बेस्ट मेथड होता है हर चीज़ का, आपको प्रॉपर नॉलेज होती चाहिए चीज़ों की, उसके बाद उसको करोगे तो वो रिजल्ट देगी ऑब्वियसली, राइट? एंड दिस वुड हेल्प इन ट्रेमेंडियस सेविंग ऑफ ह्यूमन एफर्ट्स, टाइम और मटेरियल। ह्यूमन एफर्ट्स करके देखेंगे तो लोग पहले करके देखेंगे, उनके एफर्ट्स वेस्ट होंगे, उनका टाइम वेस्ट होगा, रिसोर्सेज वेस्ट होंगे, ठीक है? सो साइंटिफिक मेथड शुड बी यूज फॉर द फॉलोइंग पर्पज। देखो, सबसे पहले डिटरमाइन द बेस्ट वे ऑफ डूइंग द वर्क। कौन सा हमें, मैंने अभी बताया हर काम को करने के 10 तरीके होते हैं, ठीक है? हमें बेस्ट वे ऑफ डूइंग द वर्क ढूंढना है, कौन सा सबसे बेस्ट तरीका है जिससे हम काम कर सके। जैसे अभी पीछे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि अगर मान लो असेंबल कर रहे हैं हम किसी कार में व्हील्स को असेंबल कर रहे हैं, ठीक है? किसी कार में वी आर असेंबलिंग द व्हील्स। तो असेंबल चेन होती है ना, वो असेंबल चेन कार में
चार आपके टायर्स हो गए, व्हील हो गए, ठीक है। तो एक हमने व्हील ऐसा किया फिक्स, तो उसके लिए टाइम दिया गया 3 मिनट, 3 मिनट में ये व्हील फिक्स करना है, तो जो चेन है वो अपने आप ऑटोमेटिकली रुक जाएगी। तो एक तरीका होता है, मेथड होता है ना। सो टू डिटरमाइन अ स्टैंडर्ड टाइम, जैसे अभी आई हैव टोल्ड यू 3 मिनट्स रिक्वायर्ड टू डू अ जॉब, क्योंकि अगर आप टाइम सेट नहीं करोगे तो लेट्स सपोज आप स्कूल में भी जाते हो, तो आपको टाइम दिया गया है कि एक पीरियड 35 मिनट का होगा, नहीं तो टीचर्स आपको पढ़ाते चले जाए, 1 घंटा ले लें, 2 घंटा ले लें, शायद हो सकता है आप भी बोर हो जाओगे एक ही पीरियड को पढ़ते पढ़ते। तो प्रॉपर तरीका है ना, एक जीरो पीरियड इज ऑफ 1 आवर, रेस्ट ऑफ द अदर पीरियड्स आर ऑफ 35 मिनट्स। तो स्टैंडर्ड टाइम फिक्स करना बहुत ज़रूरी है। एंड वॉट इज़ द बेस्ट वे ऑफ डूइंग द वर्क, हमें पता है, सबसे पहले वी हैव टू असेंबल इन द प्ले ग्राउंड, विल हैव टू अटेंड द असेंबली, देन केम बैक, देन विल हैव टू फिनिश द फ्रूट्स, देन विल हैव टू यू नो स्टार्ट अप विद द जीरो पीरियड काइंड ऑफ। तो मतलब हर चीज़ का, ऑर्गेनाइजेशन में भी अगर आप बात करते हो, किसी भी काम को करने का एक बेस्ट तरीका द ऑर्गेनाइजेशन हैज़ टू फाइंड आउट। देन कम्स टू डिटरमाइन अ फेयर डेज वर्क फॉर द वर्कर्स, जो जितनी देर जैसे काम करते हैं उनके लिए एक पर डे का, जितने घंटे वो काम करते हैं उसके फेयर, उसके वेजेस उनको फिक्स करने, ठीक है। डिटरमाइन अ फेयर डेज वर्क फॉर द वर्कर्स,